क्षति उसकी हुई है। सरकार से हम मांग कर रहे हैं कि आप लोग जो है कि किसानों को आप मुआवजा दीजिए और मुआवजा दे करके किसानों को ताकत को मजबूत करिए। बिहार की सरकार कहती है कि किसानों को जो है माने हम आमदनी को दुगनी करेंगे, तो किसान की आमदनी दुगनी कैसे होगा जब तक आप उसको मुआवजा नहीं दीजिएगा, हरज खर्च नहीं दीजिएगा। ओलावृष्टि हुआ, पत्थर गिरा, बारिश हुई, तमाम फसलें क्षति हो गई, आलू से लेकर के जो गेहूं तक के, सरसों तक के बर्बादी हुई है। तो ऐसे परिस्थिति में मेरा कहना है कि सरकार अति शीघ्र ये तमाम किसानों को, कोई नहीं 100% किसानों को, ये नहीं कि मानक बना करके कि 10% को हो, 20% को, 100% जो किसान है सभी किसान को जो है कि सरकार जो है कि अति शीघ्र मुआवजा दे। कुमार होम्स आए और एलसीडी टीवी, फ्रिज, एसी, वॉशिंग मशीन, अलमीरा, बेड, सोफा और डाइनिंग टेबल जैसे ढेर सारे प्रोडक्ट्स आपको मिलेंगे सिर्फ कुमार होम्स, गुरु गोविंद सिंह पथ, चौक, पटना सिटी। गोल्ड ज्वेलरी, डायमंड ज्वेलरी, प्लैटिनम ज्वेलरी, सिल्वर और स्टोन्स की एक संपूर्ण रेंज। जगमोहन लाल शिवरतन लाल ज्वेलर्स, पटना सिटी चौक, पटना।